आप देख रहे हैं भारत न्यूज टीवी और मैं हूं आपके साथ मानवी ठाकुर। शुरुआत करते हैं आज की खास खबरों से। उत्तर भारत असद गुलाम एनकाउंटर घटनास्थल पर पहुंचे पूर्व आईपीएस अमिताभ ठाकुर। घटनास्थल पर हुए एनकाउंटर पर उठाए कई सवाल, घटना के स्थान पर लेटकर खुद करने लगे रिक्रिएशन। पूर्व आईपीएस अमिताभ ठाकुर घटनास्थल पर पहुंचकर बोले कि यहां आकर देखो तो कई सवालात सामने आ रहे हैं। सभी तथ्यों को हम सभी संबंधित अधिकारी, जांच आयोग समिति और मानवाधिकारी के सामने रखेंगे और उनसे अनुरोध करेंगे कि न्याय करें। आपने देखा है यहाँ पर एनकाउंटर स्थल पे जो कुछ हमने देखा है वह अपने आप में गंभीर दिखता है और तमाम नए सवालात जो अब तक मैं नहीं जान रहा था, जो मात्र एफआईआर से या आप लोगों की रिपोर्ट से आ रहे थे और उस हद तक मैं नहीं समझ पा रहा था, उनको मैंने व्यक्तिगत रूप से समझा है, देखा है और अब यह लग रहा है कि पहले जिस मामले को मैं जान रहा था उससे भी अधिक गंभीर यह मामला है। इन तथ्यों को हम सभी संबंधित प्राधिकारियों के सामने, चाहे सिटी मजिस्ट्रेट हो या फिर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग हो या जो 2 सदस्यीय समिति बनी है जिसमें विजय गुप्ता डीजी और एक और न्यायाधीश हैं, उनके समक्ष इन तथ्यों को रखेंगे और उनसे अनुरोध करेंगे कि मामले में न्याय करें। सर, ऐसी कौन-कौन सी बिंदु पे आपको मामला सीरियस लग रहा है? करीब 12-13 बिंदु तो जो एफआईआर दर्ज कराया था एसटीएफ ने और जो फोटोग्राफ्स एसटीएफ ने रिलीज किए थे उससे आए थे, जिसमें कि शवों की पोजीशन, जो रिवॉल्वर की पोजीशन, उसके अलावा फिर एफआईआर में कहा जाना कि वह जिंदा थे, फोटोग्राफ में पूरी तरह मरे दिखना आदि आदि तमाम बिंदु थे। मौके पे और कई चीजें दिखी हैं, जैसे जो पत्थरों का होना, पत्थरों के चोटों का संभवतः बॉडी पे ना होना या फिर खुरेच ना होना, जबकि मौके पे जहां पर ठीक जिस जगह असद के मरने की बात कही जा रही है गिर के, वहां पर कांटे हैं, उन कांटों का बिल्कुल ही उसी प्रकार से रहना, वहां जो पौधा है उसके ऊपर मोटरसाइकिल गिरी, असद गिरे, पौधे का कुछ न बिगड़ना, मौके पे पत्थरों का होना, उन पत्थरों का इनके शरीरों पर चोट न होना आदि भी तमाम बातें आई हैं। इसके अलावा एक महत्वपूर्ण बात यह आई है कि यहाँ जो दूसरी सड़क है, जो मैंने अपने देखा, जो संभवतः आप लोग जानते रहे होंगे, दूसरी ओर से जो कहा जा रहा है पीछा किया गया, वहां यह सड़क बंद है और यह सड़क घूम के है, जो कि आपको डैम की तरफ से आता है, जो करीब कम से कम 15-20 मिनट, यानी इधर से जो व्यक्ति आएंगे और जो घूम के आएंगे एक साथ यहाँ आ ही नहीं सकते हैं और इधर वाले वैसे भी नहीं आ सकते क्योंकि यहाँ का रोड बंद है। तो ये तमाम बातें मौके पे मिली जो पहले की तुलना में और अधिक सवाल पैदा कर रहे हैं। घटना 13 तारीख की आज 29 हुई, इतना विलम्ब रहा सर आपको? मेरे स्तर से विलम्ब हुआ, वैसे मैं कोई सरकारी कर्मी नहीं हूँ कि मुझे तुरंत आना था। मैं अपनी जिसको कह सकता हूँ कि मैं और हमारी पार्टी अपनी ओर से इस मामले को ला रहे हैं। हमें जल्दी आना चाहिए था, यह बात सही है, लेकिन मैं कहूँगा कि देर आए दुरुस्त आए। आज भी आके काफी कुछ जानकारियां मिली।